لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الرسول النبي الأمي سيدنا المؤيد بشيرنا المسدد نذيرنا المجدد المصطفى الأمجد والمحمود الأحمد أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الميامين، سيما لا بقية الله في الأرضين وحجته على العالمين. اللهم أجل له الفرج. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كتابه المبين وفرقانه المتين وقرآنه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: ولو أنهم ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. آپ حضرات میں سے تو کئی ایسے جو چھ گھنٹے کے اندر میرا تیسرا بیان سن رہے ہیں. ہر چیز کی کثرت نقصان دہ ہوتی، تو اس اعتبار سے میں ان سے معذرت خواہ ہوں. ہو سکتا ہے کہ انہیں آج کی تینوں مجالس میں چند باتیں مشترک نظر آ جائیں. خاص طور پر کل رات کا ایک جملہ، اور ایک ایسا جملہ تھا کہ جب میں اس کی تشریح اور وضاحت کرنے لگا تو اس سے پہلے کی مجلس اور یہ یہاں آج کی حسینیہ زہرا کی تیسری مجلس، تیسرے عشرے کی تیسری مجلس، اس کا موضوع تھوڑا سا مشترک ہو جائے گا. اگرچہ امکان یہی ہے کہ جو لوگ اس سے پہلے کی مجلس میں تھے ان کو یہاں آنے میں کچھ وقت لگے گا، اس دوران ہم بہت جلدی جلدی اس تمہید سے آگے بڑھ جائیں گے. سورہ نساء کی آیت نمبر 64 جو آج اس پورے عشرے میں آخری مرتبہ تلاوت کی جا رہی ہے، کیونکہ جتنا اس آیت کا پیغام اہم اتنا اس کے فوراً بعد اس کی پڑوسی آیت، اس کی بہن آیت، آیت نمبر 65 کا پیغام. اور وقت اس تیزی سے گزر رہا کہ اب ضروری محسوس ہوتا کہ شہادت کی رات تک ہم سورہ نساء کی 65ویں آیت پر بات شروع کر دیں. تو آئیے 64ویں آیت پہ، کل جہاں تک بات پہنچی تھی اسے مکمل کر کے یہ چیز بھی ذہن میں رکھیے گا، یہ شاید میں نے کل عرض کی تھی کہ 21 سے 30 محرم کا عشرہ ہمارے یہاں عشرہ سجادیہ کہلاتا، اور اس کے اندر کسی بھی عنوان پر گفتگو کی جائے، ہر عنوان کے پیچھے چوتھے امام کی سیرت کے مختلف واقعات ہوتے ہیں. اے گناہگاروں، بلکہ آیت کے ترجمے سے پہلے وہ اصول، اللہ رحیم ہے، اللہ ارحم الراحمین ہے، لیکن اللہ کی رحمت قرآن کی آیت تو یہ بتا رہی ہے کہ ہر ایک کے لیے نہیں. یہ تو بڑا بدتمیزی والا جملہ میں نے کہہ دیا. یہ تو ایک عام عقیدے سے ہٹ کے جملہ میں نے کہہ دیا. ہمارا تو سارا گزارا ہی رحمت پروردگار پہ ہے. روایتوں میں جملہ بھی ہے، التی سبقت رحمته غضبه، اللہ کی رحمت اس کے غضب اور عذاب سے زیادہ سبقت رکھنے والی. البتہ رحمت کا وہ تصور بھی غلط ہے. بھائی، تمہارے محمد کے ماننے والے اہل بیت جیسی پاک اور پاکیزہ ہستیوں کا کلمہ پڑھنے والے
शराब क्यों पीते हो? अल्लाह रहमान रहीम, तुम बरसते तीनों में नमाज पढ़ने वाले हुसैन की अजादारी में मशगूल रहने वाले तुम नमाज कजा क्यों करते हो? अल्लाह रहमान रहीम, तुम्हारे घर की खवातीन 2 महीने और 8 दिन हुसैन के घर की बीवियों और बेटियों की बेपर्दगी पर मातम करने के बावजूद घरों से बेहिजाब क्यों निकलती है? का अल्लाह रहमान रहीम, तुम दूसरे मोमिन का हक क्यों मारते हो? का अल्लाह रहमान रहीम, तुम हक़े ज़हरा खुमस पे कब्जा करके क्यों बैठ जाते हो? का अल्लाह रहमान रहीम, हराम खाएं तो अल्लाह रहमान रहीम, हराम पिए तो अल्लाह रहमान रहीम, वाजिबात को कजा करें तो अल्लाह रहमान रहीम, वाजिबात का मजाक उड़ाएं। एक तो होता है वाजिबात को कजा करना, एक होता है वाजिबात को अंजाम न देना, और एक होता है वाजिबात का मजाक उड़ाना। का अल्लाह रहमान रहीम, अल्लाह की नाजिल की हुई शरीयत के हवाले से मुख्तलिफ जोक्स और लतीफे बनाए जाए। का अल्लाह रहमान रहीम, तो बहरहाल अल्लाह की रहमत में कोई शक नहीं, और गुनाहगार गुनाह करेगा इसमें भी कोई शक नहीं। अय खुदा, हमने अपने आप को नहीं बनाया, तूने बनाया, और तूने ही हमारे बनाते वक्त इसके अंदर गुनाह की सलाहियत और खासियत भी रखी, तू बना रहा। मार्केट में हम जाते हैं सुपरमार्केट, चॉकलेट उठाई, इंग्रेडिएंट पढ़ते हैं कि क्या क्या चीजें, ये तो है हराम और हलाल के हवाले से। खाने पीने के स्टोर पे जाते हैं, उसके इंग्रेडिएंट्स पढ़ते हैं, कितने शुगर, कितने फैट, ये ऐसे आद के हवाले से आदमी के इंग्रेडिएंट में अल्लाह ने रखा, हमने अपने आप को नहीं बनाया, बनाने वाले अल्लाह। गुनाह की खासियत और गुनाह की सलाहियत भी अल्लाह ने रखी है, मशीनें गुनाह नहीं करती, इंसान ही गुनाह करता, और अल्लाह को मालूम भी, और यकीनन गुनाह होगा। सिर्फ एक मुतालिबा है परवरदिगार की जानिब से, जैसे ही अपनी गलती का एहसास हो अपनी गलती को मानो, और अपनी गलती को तस्लीम करके तौबा करो, बहुत ही मशहूर रिवायत। लेकिन चूंकि चौथे ही इमाम के हवाले से है और सूरह निसा की आयत की तफसीर के दरमियान आ रही है, उसूले काफी जिल्दे दोम की यह रिवायत देखिए कितनी मशहूर है। एक औरत अपने सारे खानदान और फैमिली के साथ सफर कर रही है, बहुत पुराना वाकया, 1400 साल नहीं, 1400 साल तो इस्लाम को, ये तो है बनी इसराइल 4000 साल 3000 साल सफर कर रही है। ये मेरा एक जुमला, पूरी रिवायत आपके जहन में लेके आ गया, तो मैं भी जल्दी से इख्तिताम पर पहुंचकर जो आयत का तर्जमा मुकम्मल करना था उसे मुकम्मल करूं। अचानक समंदरी तूफान, पुराना जमाना, ना हवाई जहाज, ना रेलें, ना गाड़ियां, ना मोटर, ना कोच, ना बस, एक ही सफर का तेज रफ्तार तरीका एक ही था, पानी का जहाज। तूफान आ गया, जहाज के परखचे उड़ गए, सारे मुसाफिर डूब गए, फकत ये मोमिना बची, नेक परहेजगार मुत्तकी खौफे खुदा रखने वाली। लेकिन आंखों के सामने शौहर मरा, आंखों के सामने सारी औलादे मरी, आंखों के सामने सारा खानदान डूब के मरा। खुदकुशी की इजाजत होती तो शायद ये खुद भी मर जाती, लेकिन वो भी इस्लाम में हराम। तख्ता मिल गया, सहारे बहती हुई दरिया तक आ गई, आप किनारे तक आ गई। अब मसला, वो बड़ी मुसीबत थी या ये बड़ी मुसीबत, अभी फैसला करना मुश्किल है। क्या कि जहां पर लकड़ी का तख्ता आके लगा वो सारा इलाका एक मशहूर डाकू का इलाका था, यहां आने वाला कोई नहीं बचता, दौलत इज्जत जान, जैसे शिकागो के बाद इलाकों के बारे में मशहूर है कि आप वहां जाएंगे जरूर लूटे जाएंगे। हुकूमत कहती है $5 जेब में रखी जाइए,
लूटने के लिए, क्योंकि अगर कुछ ना मिला तो वो इसी बात पे गुस्से में आके मार देते, क्यों नहीं है कुछ तुम्हारे पास, तो जान औलाद औरत के हवाले से इज्जत माल कोई चीज उससे सलामत नहीं रहती। जैसे ही पहुंची उसके चुंगल में फंस गई अकेली औरत, ताकतवर डाकू घबरा गई। उसने देखा डाकू कि सारा बदन कांप रहा है और आंखों में आंसू है मजे लेने के लिए। एक मंजिल आती है कि जालिम जुल्म करता है मजे लेता है। दरियाफ्त किया रो क्यों रही, आमतौर पे उसको जवाब क्या मिलता है, मेरा शरीफ खानदान, आबरूमंद खानदान, बेहतरीन खानदान, मेरे पर ये जुल्म, ये ज्यादती, अपना तस्किरा। इसने ये नहीं कहा, कहा मैं रो रही हूं रोजे कयामत जब मेरे नामा आमाल में ये गुनाह लिखा होगा तो मैं अपने परवरदिगार को क्या जवाब दूंगी, मैंने आज तक उसकी नाफरमानी नहीं की, अब नाफरमानी हो रही। कभी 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 पूरा कुरान किसी को सुना दे और हम नहीं सुना, हमारी तो नजीस जबान। मैदान करबला आशूर की सुबह आका हुसैन का नमाज सुबह के मौके पर पहला पैगाम तो ये कि अपने रेगुलर नमाजी हज्जाज इब्ने मसरूख को बदला, मौजिन हुसैन के काफिले में एक रेगुलर अजान देने वाला उसे हटाया, अकबर तुझे अजान देना, ये खुद एक पैगाम। सामने लश्कर यजीद मेरे नाना को देखे हुए, उनकी आवाज सुने हुए, उसे अजान के लिए मुकर्रर कर रहा हूं जो शक्लो सौत में, सूरत और सौत में, ये एक पहला पैगाम। दूसरा, जैसे ही नमाज खत्म हुई इधर लश्कर तैयार उधर लश्कर तैयार, मैमना मैसरा कल हुसैन लश्कर की तैयारी के बाद आगे बढ़े जुलजना पे सवार, दोनों लश्करों के दरमियान जो खाली जगह जहां पे आज हुसैन का रोजा, जहां पे आज आका हुसैन का रोजा है, फौजें यहां नहीं थी, हुसैनी फौज इसके दूसरी तरफ खेमागाह के करीब थी, फौज यजीद इसके दूसरी तरफ दरियाए फुरात और नहरे अलकमा के करीब थी। लेकिन हुसैन आगाज जंग से पहले दोनों फौजों के दरमियान जो खाली जगह रखी गई थी जहां जंग करना, घोड़े पे बैठ के गए, सवारी बदलवाई, एक करबला में जहां मकाम इमाम जमाना है जिसके लिए कहा जाता है कि वहां पहुंचकर हुसैन के घोड़े को ठोकर लगी और वहां पे दो मुहर्रम को मेरे आका ने सात घोड़े बदलवाए। वो जो नहरे अलकमा करबला में आज भी मौजूद है जिसके करीब मकाम इमाम जमाना जिसके लिए ये रिवायत है, एक तो वहां पे घोड़े बदले और एक आज मैदान जहां पे आका हुसैन का रोजा और सरी है, लेकिन यहां पे घोड़े नहीं बदले, घोड़े को बदल के ऊंट मंगवाए बैठे। और एक जुमला, जुमला नहीं खुतबा का, बहुत लंबा खुतबा, बहुत अहम खुतबा, हर मस्जिद हर इमाम बाड़े हर मातमी जुलूस के आगे उस खुतबे के मुख्तलिफ जुमले बैनर पे रख के चलाए जाते हैं, है हाथ मिन्नत जिल्ला। अरे कैसे हो सकता है कि हुसैन और जिल्लत को बर्दाश्त करें, वही खुतबा। अल मौत औला मिन अल आर, इज्जत की मौत बेहतर है जिल्लत की जिंदगी से। उसी खुतबे में आका ने एक जुमला कहा, क्योंकि आज मेरा जो उनवान है उसमें ये एक जुमला भी आगे चलकर एक अहम उसूल बनने वाला, कहा कि मैंने सब कुछ अपनी हुज्जत तमाम कर दी लेकिन मुझे पता है तुम पे असर नहीं होगा, और वजह यह बताई कि लकद मुलियत बुतूनकुम मिनल हराम, तुम्हारे पेट हराम रोजी और हराम रिस्क से भरे हुए, और जिस पेट में हराम पहुंच जाए इमाम मासूम का आशूरे का कलाम भी उस पर असर नहीं करता। इमाम मासूम उनसे बेहतर, उनसे मौसर यानी असर करने वाला कलाम किसका हो, लेकिन हराम पेट में आ जाए
झूठ बोल के, फ्रॉड करके, चीटिंग करके, धोखा देकर, खुमस को रोक कर जो पैसा जमा किया जाए उसका एक नुकसान। लेकिन कभी कभार ऐसा कला में इमाम असर नहीं कर रहा, कला में रसूल असर नहीं कर रहा, और कभी चलते फिरते छोटा सा जुमला आदमी को बदल देता है। हर साल ये जुमले मैं कहता हूं, डाकू पता नहीं कितनी शरीफ इज्जतदार आबरू वाली औरतें उसके जुल्म का निशाना बनी, हर एक रोई होगी, हर एक ने फरियाद की होगी, लेकिन हर एक ने तस्किरा अपनी शराफत का किया, हर एक ने तस्किरा अपने खानदान की नजाबत का किया, ये मोमिना ने तस्किरा मैदान कयामत के हिसाब किताब का किया। कयामत में अपने खुदा को क्या जवाब दूंगी, तीर की तरह ये लफ्ज डाकू के सीने में लगा, बेख्तियार कहा, तुम मजलूम होकर कयामत के हिसाब से इतना डर रही हो, तो जालिम होने के बाद मुझे तो ज्यादा डरना चाहिए। सच्चे दिल से तौबा करके चला। अब मेहनत मजदूरी याद कीजिए, 4 साल पहले मैंने आगे बुरोजर्दी के बारगाह में आने वाले उस गुनाहगार मोमिन का पूरा वाकया पढ़ा था, जो चोर था, जो डाकू था, जो गैंगस्टर था, जो माफिया का सरबरा था। सच्ची तौबा, वाकया दोहराने का ना मौका है ना जरूरत, 4 साल पहले ही तो आपने सुना है, आपको याद है। इसने सच्ची तौबा की। कौन है रावी? चौथा इमाम। किताब उसूल काफी। सच्ची तौबा करके चला गया, मेहनत मजदूरी करके कमाई करना आसान नहीं है ये इम्तिहान। लेकिन वो हदीस हर नबी के जमाने में रही, अल्लाह 3 आदमियों पे लानत करता, अकेले खाना, अकेले सोना, अकेले सफर। सफर कर रहा है, कोई साथी मिल जाए, मिल गया, इंतहाई मुकद्दस, सही मानों में मुकद्दस राहिब, 200 साल से इबादत करने वाला राहिब, किसी काम से उसे भी सफर इख्तियार करना पड़ा। 102 भले हदीसे रसूल, उस जमाने के नबी का फरमान, चले। अब चल रहे हैं धूप तेज, दरिया के समंदर के किनारे, सूरज चमक रहा, घबरा के कहा कि कोई ऐसा रास्ता निकले बादल आ जाए, बादल, खुदा से दुआ करो। ये डाकू ने कहा आप दुआ करें, राय मुकद्दस, देखिए अपना गुनाह छुपाने का भी हुक्म है इस्लाम, ये नहीं बताया मैं कौन, भाई ये कहा कि मेरी दुआ में क्या असर है, असर आपकी दुआ में, 200 साल की इबादत। उसने भी कहा ठीक है दुआ मांगो, इसने आमीन कह दिया, बादल आ गए, चले चले। अब बादल साया कर रहा है, आगे जाके वो मंजिल आई जहां 2 रास्ते अलग हो रहे हैं, राय को इधर जाना है, ठाकू को शहर जाना, वो तो अपने गुनाह में खोया हुआ, इतने जिंदगी भर के गुनाहों को माफ कराना है, हराम माल की तौबा खाली ये नहीं है, तौबा तौबा जितना लिया है सब मालिकों को वापस करना, मालिक नहीं पता तो एक खास तरीका रद्दे रद्दे मजालिम। खैर वो तो अपने गुनाह की शिद्दत और कैसे गुनाह माफ कराया जाए इसी ख्याल में खोया। चौथा इमाम फरमाता है उसको तो एहसास भी ना हुआ, जो कयामत की गर्मी जिसके जहन में आ जाए, दुनिया की गर्मी की कोई हैसियत नहीं है, मौला की एक हदीस है, अल्लाह ने शेख जाफर तुस्तुरी ने नारुन हामिया की तफसीर में यह हदीस लिखी, कुरान की आयत है ना, जहन्नम की आग गर्म होगी, तो आग तो होती है गर्म, ठंडी आग कहां होती है, हो सकता है कनाडा में होती है, लेकिन बात अरब की हो रही। कहा कि जब इंसान आखिरत की आग को देखेगा तो ये दुनिया की आग उसको आग नहीं लगेगी, या ठंडी आग लगेगी, क्योंकि अल्लाह ने जहन्नम की आग को 70 मरतबा पानी से धोया, फिर धोया, फिर धोया, फिर धोया, तो ये ठंडी होके दुनिया की आग बनी। या अमीरुल मोमिनीन, मैं बहुत कोशिश करता हूं अपने आप को गुनाह से रोकने की, रोक नहीं पाता। मौला ने कहा अपने घर में आग जला के बैठेगा, अल्लाह यही तो करेगा ना, तो जाए आग जला के बैठ जा, जितनी देर आग बर्दाश्त कर सकता उतनी देर का गुनाह कर ले, अगर चाहिए आग 70 मरतबा पानी से धुली है
फिर भी जितनी देर बैठ सकता। मौला वो तो आग हल्की सी लगे तो घबरा के आदमी पीछे हटता, तो कहा फिर क्या सोच के गुनाह कर रहा, कयामत की आग। और ये मेरा आगे चल के अनुमान है, मोमिन चौथे ईमान की निगाह में बात तफसील आएगी, तो बात फैलती नजर आ रही है, समेटा जाए। आग आग आखिरत की आग जिसके दिमाग में हो तो जलता हुआ सूरज उसे तो पता भी ना चला, वो अपने रास्ते चला डाकू राहिब। उसने एक अजीब बात महसूस की, जहां से हम लोग अलग हुए बादल मेरे साथ नहीं आया, इसके साथ गए। चुनाचे वो वापिस आया और उसने कहने लगा कि ऐ शख्स तू कितना नेक और मुकद्दस इंसान, मेरे 200 साल की इबादत के बावजूद मेरी दुआ में वो असर ना था, खाली तेरी आमीन में असर था। ये बादल मेरी दुआ की वजह से नहीं आया, ये तेरे आमीन कहने की वजह से आया। डाकू घबरा गए, कहा कि मैं अपनी हालत जानता हूं, इन्नल इंसान आला नफ्से ही बसीरा वलाओ अल्का माजीरा। चाहे इंसान दुनिया के सामने उजर और एक्सक्यूज पेश करता रहे, हर एक को पता है उसकी हकीकत क्या है। मुझे बताए कि मैं कितना गुनाहगार, आप ये क्या जुमला कह रहे। कहा नहीं, गुनाहगार अल्लाह आदिल, अगर मेरी 200 साल की इबादत पे इतनी ताकत नहीं और तेरी एक आमीन में इतनी ताकत है तो कोई ना कोई तूने नेकी की। का कोई नेकी नहीं, नमाज खाना खाली, रोजा रोजे का कॉलम खाली, वाजिबात आज तक अंजाम नहीं दिए, हराम हर हराम को किया। राय कह रहा है मुमकिन नहीं, आदिल खुदा के निजाम के खिलाफ है। चौथा इमाम जब हदीस पेश कर रहा गोया इन जुमलों, इमाम तस्दीक कर रहे हैं। राहिब ने कहा हो ही नहीं सकता आदिल खुदा, कोई तो ऐसा काम किया। कहा कि आप बस अभी मैं तौबा करके आ रहा। अब्बास अल्लाह की निगाह में सबसे बड़ी इबादत तौबा, अल्लाह की निगाह में सबसे ज्यादा फजीलत वाला वो गुनाहगार है जो खौफ खुदा से सच्ची तौबा कर ले। छह चीज, चार और दो छह चीजें, ये हदीस छह चीजों वाली हदीस मैं हमेशा उस अशरे में पढ़ता हूं जो 21 मुहर्रम से 30 मुहर्रम का। अब जैसे पिछले साल हुसैनिये ज़ारा में मैंने पहली से 10 सफर पढ़ा था तो यह हदीस नहीं आई थी, उससे पहले आई। अल्लाह के रसूल छह चीजें, अल्लाह के रसूल एक बार कहा तुम्हारी दुनिया हकी जलील पस। यकीनन हमारे यहां मशहूर जुमला मौला का है, दुनिया मेरे गैर को धोखा दे, मैंने तुझे तीन तलाकें दे दिए, मगर अली से पहले। अल्लाह का रसूल दुनिया की बार बार मजम्मत करता चला जा रहा। एक दिन सुनते सुनते किसी ने घबरा के पूछा कि या रसूल अल्लाह ये इतनी ही बुरी दुनिया, रोजाना आपकी जबान पे इसकी मजम्मत रोजाना। और देखिए आज अगर हम दुनिया के उस मकरो फरेब से बचे हुए हैं जिसकी खातिर मौला ने दुनिया को तीन तलाकें दी, मक्कार दुनिया, फरेबी दुनिया, धोखेबाज दुनिया, तो वो अल्लाह के रसूल का हम पर एहसान है। कैसे? जब 27 रजब की वो रात आई जो शबे मेराज कहलाती, ये अलग बात है कि हमारे यहां रिवायतों में ये तय करना मुश्किल है कि शबे मेराज यानी कौन सी रात, क्योंकि हमारी रिवायतों के एतबार से अल्लाह के रसूल को एक बार नहीं कई बार मेराज मिली, कई बार। मगर जो एक मशहूर शबे मेराज 27 रजब, रसूल उम्मे हानी के घर में आराम कर रहे हैं, मौलाए कायनात की सगी हकीकी बड़ी बहन जिनका घर खाने खुदा से इतना करीब था कि इमाम ने फरमाया अगर कोई उम्मे हानी के घर की खिड़की से हाथ बाहर निकाले तो तवाफ करने वाले उससे टकरा जाएंगे। बिल्कुल सहन के दरमियान रसूल वहां आराम कर रहे हैं, इब्राहिम बुराख लेके आए। आज भी मक्के में उम्मे हानी के घर की एक शिनाख्त है सहन काबा, और आज भी मस्जिद हराम में वो जगह है पहचान के साथ जहां पे बुराख को पार्क किया गया था।
जिब्राइल ने पहले बुराक को पार किया फिर रसूल के पास चले। या रसूल अल्लाह आप हबीब खुदा हैं, आज अल्लाह ने आपको बुलाया, पैगंबर चले। जैसे ही मक्के से निकले दाई तरफ से किसी ने पुकारा, ये रसूल, हर आवाज पे हाँ कहने वाला, हर आवाज पे लब्बैक कहने वाला। दाई तरफ से पुकारा तवज्जो तक नहीं, आगे बढ़े, बाई तरफ से पुकारा तवज्जो तक नहीं, और आगे बढ़े। एक इंतहाई, ये इमाम की हदीस पढ़ रहा हूं, और वो वाली हदीस जो इस जुमले के साथ है कि मेराज जिस्मानी है, ख्वाब की बात नहीं है, ये पैगंबर ख्वाब नहीं देख रहे। आगे बढ़े, एक इंतहाई हसीन और जमील और 16 सिंगार किए हुए, ये आजकल की जबान में ब्यूटी पार्लर से तैयार होके पैगंबर के सामने आई। पैगंबर ने इंतहाई नफरत और हकारत के साथ आंखों को फेरा। आगे बढ़े, एक धमाके की आवाज, जिब्राइल जैसा फरिश्ता कांप उठा, अल्लाह के रसूल आगे बढ़। अब आवाज आई, पैगंबर ने जवाब दिया लब्बैक। मेराज के सफर का पहला मरहला मुकम्मल हुआ। या रसूल अल्लाह, ये 5 वाकयात जो बिल्कुल शुरू में पेश आए, हिकमत क्या है? पैगंबर कह रहे यही मैंने खुदा से पूछा, परवरदिगारा जैसे मैंने आखिर में लब्बैक कहा, जो मुझे पुकारता है मैं लब्बैक कहता हूं, आज सीधी तरफ से आवाज आई, मेरा दिल ही ना चाहा। कहा क्या है हबीब, उस यहूदियत के मजहब ने तुझे पुकारा था, अगर तू हां कह देता तेरी उम्मत का एक तिहाई उधर चला जाता। बाई तरफ का ये नस्रानियत ने पुकारा था, अगर तू हां कह देता एक तिहाई उधर चला जाता। वो औरत 16 सिंगार करके ब्यूटी पार्लर से तैयार होके जो सामने आई, ये वो है जिसने आज तक हर एक को अपने फंदे में फंसाया, तूने तवज्जो ना दी। ये दुनिया, ये दुनिया, ये दुनिया, ये है जिसने तुझे मुतवज्जे करना चाहा, तू खाली एक निगाह उस पर डाल लेता तो तेरी कौम का, तेरी उम्मत का एक तिहाई दुनिया परस बन जाता। और वो जो आखिरी आवाज आई, वो मैंने तुझे पुकारा था तूने लब्बैक कहा, ये वो जगह थी जहां आज मस्जिद शजरा, आप में से जो मक्के गया, जो मदीने गया, मदीने की सड़क पर एक मस्जिद है जिसका नाम मस्जिद शजरा, वहां पहुंचकर हर आदमी लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक कहता। ये वो जगह जहां रसूल को अल्लाह ने पुकारा। पहली आवाज पैगंबर ने नजरअंदाज किया, दूसरी आवाज पैगंबर ने नजरअंदाज किया, तीसरी औरत पैगंबर ने नजरअंदाज किया, पांचवें मरहले पे आवाज पैगंबर ने बेख्तियार का लब्बैक कयामत तक के लिए, वहां पहुंचकर हर हाजी और उमरा करने वाले के लिए लब्बैक कहना लाजिम करार पाया। लेकिन लेकिन पैगंबर ने कहा खुदा बंदा, इसमें वो धमाके की बात तो रह गई। कहा ये जिब्राइल बताए कि वो कैसी आवाज थी, जिब्राइल भी घबरा गए। जिब्राइल ने कहा या रसूल अल्लाह, आज से 70 साल पहले हम फरिश्तों में एक बहस ये हो रही थी कि अल्लाह ने जो जहन्नम का अजाब बनाया, इसमें सबसे छोटा अजाब कौन सा, सबसे मामूली, सबसे हल्का, सबसे आसान, हम फैसला नहीं कर पाए, हमें तो हर अजाब बड़ा लगा। खुदा से पूछा, खुदा ने कहा वो खुला कुआं जो जहन्नम में है, जो पूरा आग से भरा, सांप से भरा, बिच्छू से भरा। अब यकीन आ गया ना कि सादिक हसन मजलिस पढ़ रहे। कहा वो पूरा कुआं जो आग से भरा, सांप से भरा, बिच्छू से भरा, ये जहन्नम का सबसे छोटा अजाब है। हमने पूछा खुदा बंदा, ये कुआं कितना छोटा? खुदा ने कहा जिब्राइल एक पत्थर इसमें फेंको। 70 साल पहले वो पत्थर हमने फेंका, वो गिर रहा है, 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 आज 70 साल बाद जाके कुएं की तह से टकराया, उसकी आवाज आपने और मैंने सुनी। ये सबसे छोटा अजाब, सबसे छोटा, तो छोटा ही है तो बड़ा अजाब क्या होगा? और आज जुमे का दिन, बहुत सारे मोमिन
छुट्टी की वजह से आए, मैं उनका मजा खराब नहीं करना चाहता जो इनको एक रूहानी लुत्फाता है मजलिस में। इस जुमले की मजीद वजाहत कल होगी। आज इतनी सी बात, ये दुनिया पैगंबर तक को, जो असल बात मुझे कहना, पैगंबर तक को फरेब देने और धोखा देने से बाज नहीं आई, जिसके बारे में दुनिया को बताया कि मेरा जादू सब पे चलेगा, रहमतुल लिल आलमीन सैयद कायनात पे मेरा जादू क्या चलेगा, मगर आई वहां भी हमें छोड़ देगी, हमारे करीब नहीं आएगी, हमें नहीं बहकाएगी, हमें अपनी जाने मायल नहीं करेगी। अल्लाह के रसूल ने कहा बचो, डरो, घबराओ, इंतहाई बेवफा साथी है दुनिया, और जो दुनिया में फंसा वो आखिरत से महरूम हुआ। लेकिन किसी ने कहा या रसूल अल्लाह, बुराई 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 सुन रहे, कुछ अच्छी चीज भी इसके अंदर है कि सब बुरी? पैगंबर ने कहा नहीं, छह चीजें तुम्हारी दुनिया में, तुम्हारी मुझे भी बहुत पसंद है, दो कदम, दो कतरे और दो घूंट। हदीस पढ़ने की जरूरत नहीं, 21 मुहर्रम से 30 मुहर्रम का अशरा मैंने लास्ट 31 ईयर में कम अज कम 12 से 15 बार पढ़ा, और उतनी ही बार यह हदीस आई। इसीलिए खाली इशारा, दो कदम, दो कतरे, दो घूंट, कुछ समझ में नहीं आया या रसूल अल्लाह, ये आपने क्या बता दिया? पैगंबर ने वजाहत की, उसमें दो कतरे सुनिए। कहा कि पहला कतरा जो शहीद राह खुदा के बदन से मैदान जिहाद में जमीन पे गिरता, इससे ज्यादा कीमती कोई शय नहीं। और दूसरा, एक गुनाहगार जिसने सारी जिंदगी गुनाह किए हैं, खौफ खुदा से तौबा के आलम में जो उसकी आंख से आंसू का एक कतरा वो जमीन पे गिरता है, इससे ज्यादा कीमती कोई शय नहीं। शहीद राह खुदा का खून और गुनाहगार फासिक फाजिर शराबी नमाज कजा करने वाला, उस गुनाहगार की आंख से तौबा के आंसू का कतरा, ये दोनों बराबर है बारगाह इलाही अजर और रुतबे में। इमाम ने फरमाया कि राहिब कहता है हाँ अब मेरी समझ में आया, आदिल खुदा मेरी 200 साल की इबादत एक तरफ, तेरी सच्ची तौबा एक तरफ। तो अल्लाह जानता है कि हम गुनाहगार, हम गुनाह करेंगे, गलतियां होंगी, गलती मानो, गलती कबूल करो, वो माफ करने के लिए तैयार है, और अजीब तरीके से तैयार। हजरत मूसा को हेतूर पे गए। अब सुनिए, आज की मजलिस के बाद इस साल मैंने तरतीब बदल दी, पहले हमेशा आजाब की मजलिस आती थी, आखिर में ये मजलिस पड़ता था तौबा वाली, कोई बचा ही नहीं होता था, मजमा होता ही नहीं था, वो 6 दिन की मजलिस के नतीजे में गायब हो चुका होता था, तो तौबा की मजलिस किसे सुनाता, मैंने तरतीब बदल दी। पहले ये रहमत का पहलू आ रहा, फिर कल से इंशाल्लाह, अब देखेंगे कल से क्या होता। लेकिन खुलासा ये, मूसा को हेतूर पे गए, अल्लाह से बातें करना, बात शुरू करने के लिए पुकारते हैं, मुखातिब करते हैं, जैसे हमारे यहां ज्यादातर दुआएं अल्लाहुम्मा, यानी आए अल्लाह। मूसा ने आवाज दी, या इलाहल आरिफीन, ऐ मारिफत रखने वालों के खुदा, आवाज आई लब्बैक या अब्दी, ऐ मेरे बंदे में हाजिर हूं, या इलाहल मुवहिदीन, ऐ तौहीद मानने वालों के खुदा, कहा लब्बैक या अब्दी, ऐ मेरे बंदे में हाजिर, या इलाहल मुत्तकीन, ऐ मुत्तकियों के खुदा, आवाज आई लब्बैक या अब्दी में हाजिर, या इलाहल आसीन, ऐ गुनाहगारों के खुदा, आवाज आई लब्बैक या अब्दी, लब्बैक या अब्दी, लब्बैक या अब्दी, हाजिर हूं, हाजिर हूं, हाजिर हूं, ऐ बंदे बता क्या काम। मूसा ने कहा खुदा बंदा, मैंने मारिफत का हवाला दिया, एक बार जवाब मिला, तौहीद का हवाला दिया, एक बार जवाब दिया, तकवे का हवाला दिया, एक बार जवाब मिला, और गुनाहगार के गुनाह का हवाला दिया, तो 3 बार तूने कहा हाजिर हो, हाजिर हो, हाजिर। खुदा ने कहा मूसा
तौहीद वाला एक सहारा रखता है तौहीद का, जिसके सहारे मेरे पास आ रहा। मारिफत वाले के पास एक असा मौजूद है मारिफत, जिसके सहारे आ रहा। मुत्तकी के पास एक सहारा है तकवे का, जिसकी मदद से आ रहा। गुनाहगार के पास मेरे सिवा कोई सहारा नहीं, अगर आगे बढ़कर मैं उसका हाथ न थामूं तो वो कैसे बच सकता है। दुरूद भेजे मोहम्मद। इतनी रहमत वाला परवरदिगार, और फिर भी आदमी तौबा ना करे, फिर भी आदमी गलती का इकरार ना करे। अरे वो तीन बार आगे बढ़ के हमें सहारा दे रहा। यानी बात इतना ज्यादा खोल के कहना अच्छा नहीं, मगर नमाजी आ रहा है एक बार, और शराबी आ रहा है कि तौबा करके आया, तीन बार। वो रहमत, वो मेहरबान खुदा। मगर सूरह निसा में ऐलान कर दिया कि मेरी रहमत इतनी ज्यादा वसी होने के बावजूद एक शर्त होती, मेरे हबीब का दिल न दुखाना, मेरे हबीब को राजी करके आना मेरे पास। वला अन्नहुम ज़लमू अन्फुसहुम क्याउ। इस अशरे में तीसरी और आखिरी बार आयत की तिलावत और इसका तर्जमा। ऐ गुनाहगार आओ रसूल को राजी कर लो, फिर देखोगे ला वजदुल्लाह तवाब रहीमा, अल्लाह तौबा भी कबूल करेगा, अल्लाह रहमत भी नाजिल करेगा। और यह आयत ज़ियारात के हवाले से एक अहम उसूल बनी। मगर चौथे इमाम के हालात, ज़ियारत के लिए जब आप जाते हैं, रहमत खुदा लेने जाते हैं, और ज़ाहिर को इतनी रहमत मिलती है, इतनी रहमत मिलती है, मगर यहां पे चौथे इमाम की एक खास हदीस आपकी खिदमत में पेश करना। उससे पहले एक बात याद दिला दूं कि बाकायदा करबला की जियारत का निजाम, नजफ की जियारत का निजाम, ये जो जियारत का निजाम है ना, ये बाकायदा तौर पर चौथे इमाम ने शुरू किया। बहुत ज्यादा मशहूर है एक बात कि मौला की कब्र नजफ में एक तवील अरसे तक छुपी रही। हारून के जमाने में शिकारी कुत्तों के कदम जब रुक गए और खौफजदा हिरन ने मौला की जरी के पास जाके पना ली, तब पता चला कि मौला की कब्र कहां। यह गलत है, वाकया सही है, यह बात है गैरों के लिए, वरना आज भी नजफ में मौला के रोजे के सामने मकाम इमाम सज्जाद के नाम से एक जियारत गाह है छोटी सी, अब बहुत शानदार बनाई जा रही, जो नजफ में आज यहां ज्यादा कंस्ट्रक्शन हो रहा है। और कसर ज़ियाफ़ा और कसर मौला और कसर रसूल, एक लाइन से होटल चले गए उसके आखिर में, सफाए साफी की कब्र के बराबर दीवार मिले हुए, सफाए यमानी या सफाए साफी। पहला इंसान था जो वादी सलाम में दफन हुआ इस्लाम के ऐलान के बाद। इस्लाम से पहले तो कुछ कब्रें थी, वादी सलाम जहां नेक लोग दफन होते हैं, नजफ का कब्रिस्तान पहली कब्र, सफाए साफी यमानी की है जिसे मौला ने अपने हाथ से दफन किया। दीवार मिलाओ, उससे मिलाओ एक छोटा सा हुजरा, आज भी अब तो खैर इसे बहुत शानदार तरीके से बनाया जा रहा। ये है मकाम इमाम सज्जाद। हमने पूछा इसकी तारीख क्या, कहा कि चौथा इमाम जब कभी उस मस्जिद कूफा की जियारत के लिए आता था, जिस मस्जिद कूफा के हालात कल आपने सुने, जब कभी मस्जिद कूफा की जियारत के लिए आते हैं तो मगरिब के नमाज के बाद अंधेरा होते ही वहां से नजफ के रेगिस्तान में आते हैं। यकीनन कोई इमारत नहीं, कोई शहर नहीं, कोई रोजा नहीं, कोई जरी नहीं है, लेकिन वहां आके रुकते हैं जहां मकाम सज्जाद, और वहां से आदाब ज़ियारत, गुस्ल, नए कपड़े, खुशबू लगाना, फिर वहां से मौला की कब्र की जियारत के लिए जाते हैं। तो चौथा इमाम ज़ियारत मासूमीन में मदीने को छोड़कर जितनी ज़ियारत हैं इसका निजाम चौथे इमाम ने कायम किया। अबू हमजा सोमाली,
रिवायत का जुमला कि जो रुतबा सलमान फारसी का रसूल खुदा के पास था, मालिक अश्तर का मौलाए कायनात के पास था, वो रुतबा अबू हमजा सोमाली का चौथे इमाम के पास, उन्हीं अबू हमजा सोमाली से वो रिवायत है कि एक बार मैंने पूछ लिया फरजंदे रसूल आखिर इतने बड़े दस्तरखान का एहतमाम क्यों किया जा रहा। अबू हमजा सोमाली सलमान फारसी के स्टेटस के सहाबी, अबू हमजा सोमाली मालिक अश्तर के स्टेटस के सहाबी, मौला ये इतने बड़े दस्तरखान का एहतमाम क्यों किया जाता है रोजाना। करबला से आने के बाद एक तरीका था मेरे चौथे इमाम का कि रोजाना सुबह शाम सारे मदीने के लिए एक दस्तरखान बिछाया जाता और एक आदमी की जिम्मेदारी है या एक से ज्यादा मदीने की सारी कलियों और बाजारों में रोजाना ऐलान करे, रोजाना यह मदीने में रहने वालों और बाहर से आने वालों अली इब्ने हुसैन का दस्तरखान तुम्हारे लिए हाजिर है, सबको दावत है कि आए और आने के बाद यहां पे खाना तनावुल करे, रोजाना सुबह रोजाना शाम। मेरा मजलूम आका, देखिए चौथे इमाम के 35 साल करबला के बाद के हैं, लेकिन ये भी सीरत के वो वाकयात है जो कम पढ़े जाते हैं पूरे मदीने के, और मदीना कम बाहर से आने वाले जायरी, करबला की आबादी 2 करोड़ नहीं, अभी अरबईन में 2 करोड़ वहां जायरीन पहुंचे, तो ऐसे शहरों में मकामी आबादी कम होती है बाहर से आने वाले ज्यादा। रोजाना सुबह इमाम का दस्तरखान सारे मदीना और रोजाए रसूल और बकी की जियारत करने वालों के लिए बिछता है सुबह भी और शाम भी। मौला आखिर इसके पीछे हिकमत और फलसफा क्या है, या अबू हमजा सोमाली सवाल कर रहे हैं। मेरा चौथा इमाम जवाब देता है कि आए अबू हमजा, अब ये जुमले बज़ाहिर इमाम अपने लिए इस्तेमाल करते हैं लेकिन वो मकसद खाली हमें समझाना, वरना इमाम कौन, मासूम इब्ने मासूम इब्ने मासूम इब्ने मासूम नूर अव्वल का एक टुकड़ा, उनके लिए ये जुमले नहीं आए हमें समझाने की खातिर। काबू हमजा क्या तुम्हें मालूम है कि अल्लाह ने याकूब का इतना बड़ा इम्तिहान क्यों लिया, बेटा खो गया इतना रोए कि वह यज्जत ऐना आंखें सफेद हो गई, कहा कि नहीं मौला बस ये अल्लाह को एक इम्तिहान देना था, ले लिया। कहा नहीं, एक वजह थी वहां पर, याकूब से गलती हुई थी, गुनाह ने तर्क औला, और वो ये कि एक रात याकूब ने अपने सारे खानदान को दावत दी थी, माशाल्लाह हजरत याकूब का खानदान बहुत बड़ा था, खाली बेटे ही 12 थे और इसके अलावा बीवियां फिर बहनें फिर भाई, बहुत बड़ा खानदान। शब जुमा सारे खानदान को दावत, घूसबंद पे घूसबंद, बकरों पे बकरे जबा हुए और सारे खानदान के लिए खाना तैयार हुआ। उस महल्ले में कोई मुसाफिर उस रात को आके ठहरा था और उसके पास खाने के लिए कुछ ना था, वो इसी हालत में भूखा सो गया, कुछ नहीं कहा उसने, भाई एक आदमी आया उसके पास कुछ नहीं है खाने को, सो गया। याकूब सारे खानदान को खाना खिलाकर जो सोए, तो सुबह जब उठे तब बेटा यूसुफ आता, बाबा इन्नी रायतो अहदा अशरा कौकब, आज रात मैंने ख्वाब देखा कि 11 सितारे मुझे सिजदा कर रहे हैं, सूरज और चांद सिजदा कर रहे हैं, और याकूब का इम्तिहान शुरू हुआ। याकूब घबरा गए, खुदा बंदा मेरे बेटे ने ये ख्वाब देखा तो बड़ा अजीब ख्वाब इम्तिहान वाला, आखिर क्यों, कहा इसलिए कि कल तुम्हारे घर में इतने बकरे जबा हुए और इसी शहर में और इसी महीने में और तुम्हारे मकानात की आखिरी लाइन में एक भूखा मुसाफिर भूख के आलम में सोया और तुम एक वक्त का खाना ना भिजवा सके। कहा खुदावंदा मुझे मालूम ही नहीं था कि मेरे महल्ले में कोई भूखा है,
कहा इसीलिए तो ये गुनाह के जुमरे में ना आया, मगर बताओ क्यों मालूम नहीं था। हर मोमिन की जिम्मेदारी है कि अपने अतराफ के हालात से बाखबर रहे। इमाम फरमाते आए अबू हमजा, ये शहर मदीना, पता नहीं कितने जायरीन इसमें आते हैं और कोई भूखा सो जाए तो मैं डरता हूं। ये जुमला मैंने कहा ना कि इमाम का अपने लिए नहीं, मैं डरता हूं कि याकूब की तरह खुदा बंद खुदा मुझसे भी नाराज ना हो जाए तो मैं रोजाना सुबह शाम सारे मदीने और मदीने में बाहर से आने वालों के लिए दस्तरखान बिछाता हूं। ये बात हो रही है गैरों की, ये बात हो रही है मुसाफिरों की। और हालत यह है आज कि आप दुबई में बैठे हुए हैं, पता नहीं वतन में आपके कितने गरीब रिश्तेदार, पता नहीं यहां कितने साहिबान ईमान है जिनकी आप मदद कर सकते। भाई हर आदमी की मदद भी नहीं कर सकता। और आज के हालात तो ऐसे हैं कि आखिरी जमाने की वो हदीस जो मैं अक्सर पढ़ता हूं कि एक तिहाई दुनिया भूख की वजह से मरेगी। आदमी हर आदमी इस पोजिशन में नहीं, लेकिन बाकी बात लोगों को छोड़, कम से कम अपने सगे रिश्तेदारों की खबर है, भाई की हालत में है, बहन की हालत में है, उनकी औलाद की हालत में है। अभी अभी मैं एक हदीस पढ़ के आ रहा था, इमाम ने अपने बेटे से कहा, चौथा इमाम सज्जादिया अशरे की मजलिस पढ़ रहा हूं, आए मेरे बेटे पांच ऐसे आदमी हैं जिनसे न ताल्लुकात रखना, न उनके साथ सफर इख्तियार करना, न उनसे दोस्ती करना, क्योंकि मैंने किताब खुदा में इन पांचों पे लानत को पाया। और उनमें एक है रिश्तेदार के हालात से बेखबर रहने वाला, चौथा इमाम पूरे मदीने की दावत इसलिए कर रहा कि मेरे शहर में अगर एक भूखा रह गया। अब बाज हालात ऐसे हैं कि मौजूदा हालात में मैं मेंबर से कहना नहीं चाहता, लेकिन मौजूदा हालात में कुछ इलाके वाकन मैं जानता हूं तीन तीन दिन फाके के आलम में बेबौरतें रहती हैं और यतीम बच्चे, दीन की नुसरत और हिमायत करते हुए उनका शौहर मारा गया। अलबत्ता एक छोटी सी रिवायत पढ़ के आज की बात खत्म करूं, अलबत्ता ये दस्तरखान जो बिछता है खुद इमाम इस पे तशरीफ फरमा नहीं होते। क्यों? जो जुमला मैंने आज बानिए हुसैनिए ज़हरा मोहतरम फवाद साजवानी साहब के घर की मजलिस में पढ़ा था उसे दोबारा दोहरा दूं। इमाम की शहादत के बाद जब दुनिया वाले साहिबान ईमान शहर मदीना के बाहर रहने वाले इमाम का पुरसा देने के लिए मदीने आए तो किसी ने इमाम की 30 साल पुरानी कनीज से एक सवाल किया। और ये दो कनीजों के जुमले पे आज की मजलिस खत्म, दो कनीजों एक सवाल किया, तुम इमाम के घर में 30 साल रही हो, जरा हमें इमाम के मुख्तसर हालात बता दो। कहा मुख्तसर बताओ, मुख्तसर और मुख्तसर और एक जुमला, 30 साल में एक बार मैंने दिन के वक्त खाना नहीं पकाया और एक बार रात के वक्त बिस्तर नहीं बिछा, 30 साल। सवाल करने वाले चकरा गए, हम तुमसे इमाम के हालात पूछ रहे तुम अपने हालात बता रही हो। कहा यही इमाम के हालात है, एक रात ऐसी नहीं थी जो इमाम ने बगैर मुसल्ले के गुजारी, पूरी पूरी रात नमाज पढ़ते 30 साल। करबला की जियारत के लिए आप जाएंगे, बंदरा देन इबादत भरपूर तरीके से करना आसान, हज पर जाएंगे 18 दिन भरपूर तरीके से इबादत आसान है, लेकिन 30 साल कोई रात मेरा मौला नहीं सोया, पूरी रात अव्वल से आखिर मुसल्ले बिस्तर किसके लिए बिछा, और 30 साल एक दिन ऐसा नहीं कि मेरा चौथा इमाम रोजे के आलम में ना हो, खाना पकाऊं तो किसके लिए पकाऊं। दस्तरखान दो मरतबा बिछाया जाता सुबह शाम, सुबह को जब ये दस्तरखान बिछता है मेरा चौथा इमाम रोजे के आलम में,
مدینے میں آنے والے زائرین روزے کے عالم میں نہیں، سفر میں روزہ حرام ہے، کل بات ہو. اور جب شام کو یہ دسترخوان بچھتا ہے، یہ بہت اہم ایک اصول ہے، ایک جملے کا بہت اس کے فوائد. حتی الامکان کوشش کی جائے کہ کھانا گھر والوں کے ساتھ ایک دسترخوان پہ کھایا جائے، اس کے اتنے فائدے ہیں تربیت اولاد. یہ انشاءاللہ باقی سات مجلسوں میں کہیں ایک دفعہ یہ بات آئے گی. امام سارے مدینے کو کھانا کھلاتے ہیں، خود کھانا کھانے کے لیے گھر میں تشریف لاتے ہیں، گھر والوں کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھاتے ہیں. مگر اگر امام کی والدہ اس دسترخوان پر ہو تو امام اپنی ماں کے ساتھ دسترخوان پر کبھی نہیں بیٹھتے. اچھا ماں کیا مطلب؟ بھائی امام کی والدہ تو جناب شہر ماں امام کے بچپنے میں انتقال کر گئی تھی. جملہ یہی ہے کہ امام 10 سال کے بھی نہیں تھے جب جناب شہر بانو کا انتقال ہوا. تو جو میں نے جو لفظ ماں استعمال کیا، یہ وہ کنیز تھی جو جناب شہر بانو کے ساتھ ایران سے قیدی بن کے آئی تھی. دو بہنیں آئی تھی نا، شہر بانو اور گیہان بانو. ایک کی شادی مولا نے اپنے بیٹے حسین سے کی، دوسرے کی شادی اس سے کی کہ جسے مولا نے ہمیشہ اپنا بیٹا کہا جبکہ وہ مولا کا کے صلب سے نہ تھا، محمد ابن ابی بکر. جناب شہر بانو کا انتقال 10 دن کے بھی نہ تھے میرے چوتھے امام. شہزادیاں جب گرفتار ہو کے آتی ہیں نا تو اکیلے نہیں آتی، ان کے ساتھ ان کی کنیزیں اپنی مالکن کا ساتھ نہیں چھوڑتی ہیں، وہ کنیز آئی تھی. جیسے ہی شہر بانو کا انتقال ہوا، آقا حسین نے ان کی ساری کنیزوں کو آزاد کر دیا، جس میں وہ شیرین بھی تھی جو ملک شام میں رہی. اور 2 دن پہلے میں مرثیہ سن رہا تھا جناب شیرین کے حال پہ یہیں اپنی مجلس سے پہلے، اور ایک یہ کنیز تھی. مگر اس نے کہا مجھے آزادی نہیں چاہیے، میری شہزادی کا بیٹا، میں ان کی خدمت کرنا چاہتی ہوں. ماں نہیں ہے، ماں کی کنیز خدمت کی. یہاں تک کہ بوڑھی ہو گئی، امام جوان دسترخوان پہ نہیں بیٹھتے. اس کنیز کے ساتھ جسے ماں کہتے ہیں، ایک بار لوگوں نے کہا فرزند رسول، ناراضگی ہو جاتی ہے مگر اتنی لمبی ناراضگی؟ امام نے کہا کون سی ناراضگی؟ تو مولا یہ جو آپ کے ماں کی کنیز ہے جسے آپ ہمیشہ ماں کہتے ہیں، آپ ان سے اتنا ناراض کیوں ہیں؟ کون ناراض؟ آپ کبھی ان کے ساتھ دسترخوان پہ نہیں بیٹھتے. کہا کہ آپ سن، یہ ناراضگی نہیں ہے، یہ احترام ہے، مادر ہے. ہم دسترخوان پہ بیٹھے، مجھے یہ ڈر لگتا ہے، یہ الفاظ امام کے اپنے لیے نہیں ہے، یہ ہر زبان کا ایک اسٹائل ہوتا. مجھے ڈر لگتا کہ میری ماں یعنی وہ کنیز کسی روٹی پہ ان کی نگاہ پڑی، وہ روٹی اپنے استعمال میں لانا چاہتی، میرا ہاتھ پہلے بڑھ گیا، جو چیز میری ماں نے اپنے لیے پسند کی ہے وہ استعمال میں نے کر لی. میں ڈرتا ہوں کہ یہ عمل بھی اللہ کے یہاں ماں کی نافرمانی میں نہ لکھا جائے. جو چوتھا امام ماں بھی نہیں ہے، ایسا حق بتائے آج کی دنیا میں بیوی کی باتوں میں آ کے اس ماں پہ ظلم کرنا، اپنے ذرا سے آرام کے لیے ماں کو نظر انداز کر دینا، ماں کو ایک ٹیشو پیپر سمجھنا کہ جب تک ضرورت تھی کام تھا ماں ماں تھی، اب بڑے ہو گئے، جوان ہو گئے، طاقتور ہو گئے، بھول گئے کہ کس نے ہمیں بچپنے میں کس طرح سے زحمت اٹھا کے پالا. چوتھے امام کی سیرت میں تو نہیں چلے. صحیفہ کاملہ ماں کے لیے جو دعا امام کر رہے ہیں وہ پڑھ لیجئے گا. اور یہ تو ماں بھی نہیں ہے، البتہ گھرانہ اہل بیت کا ہے. ماں کی کنیز کو ماں جیسا ہی سمجھا جاتا، چاہے دسترخوان پر بیٹھی ہوئی چوتھے امام کی ماں کی کنیز ہو، چاہے دربار شام میں کھڑی ہوئی فاطمہ زہرا کی کنیز ہو. جب میرے آقا حسین نے آخری رخصت کے وقت سلام کیا تھا
तो वहां भी आपको याद होगा ना, ज़ैनब को सलाम, बहन रबाब और लैला को सलाम, बीवियां, सकीना और कुबरा को सलाम, बेटियां, السلام على الذي قتل اولادهن وازواجهن في نصرتي, شهداء کی ماں اور بیواؤں کو سلام, اور آخر میں در خیمہ دیکھ کے کہا تھا السلام علیکی یا ام فضا, اور اما فضا اپنے اس بیٹے کا آخری سلام لے لے. یہ اہل بیت کا گھرانہ, جہاں پہ ماں کی خدمت گزار بھی اتنی ہی قابل احترام سمجھی جاتی ہے, اور یہ اہل بیت کے گھر کی کنیزیں ہیں کہ کیا ماں اس طرح سے اپنی اولاد کی حفاظت کرے گی جس طرح فضا نے کربلا سے شام تک کبھی حسین کے لاشے کو ابو حارث شیر کی مدد سے بچایا اور کبھی زینب کی طرف بڑھتے ہوئے جلاد کو بچایا. دربار یزید شرابی تخت پہ بیٹھا, شراب کا نشہ بھی ہے, حکومت کا نشہ بھی ہے, طاقت کا نشہ بھی ہے اور اپنی کامیابی کا نشہ بھی ہے, چاروں خطرناک نشے, چاروں طرف دیکھ رہا. ایک عجیب منظر یہ نظر آیا, ساری عورتیں ہیں, صرف ایک مرد ان کے درمیان نظر آ رہا. بے شک وہ مرد سیدھا کھڑا نہیں ہو پا رہا ہے, گلے کے توق کا وزن اتنا ہے کہ میرا مظلوم آقا. مگر ایک مرد, یزید نے حیرت سے دیکھا, کہا من انتا, تو ہے کون؟ بڑے جلال اور محمد کے گھرانے کے وقار کے ساتھ کہا نا علی ابن الحسین, میں حسین کا بیٹا علی. یزید نے کہا مگر حسین کا بیٹا علی تو کربلا کے میدان میں مارا گیا. کہا وہ میرا چھوٹا بھائی علی اکبر تھا. کہا اچھا, تو حسین کا دوسرا بیٹا, دیکھ کیسے اللہ نے تیرے گھرانے کو ذلت میں مبتلا کیا اور مجھے عزت دی. بس شیر خدا حیدر کرار کا پوتا یہ جملہ برداشت نہ کر سکا. اے یزید, ہمارا گھرانہ مارا گیا, شہید ہوئے, اللہ نے ہمیں عزت دی ہے, ذلیل تو ہوا کہ تُو نے قیامت تک کی رسوائی اپنے نام اعمال میں جمع کر لی. طاقت, شراب, اقتدار, فتح, چار نشے بھرے دربار میں جو جملہ سنا, یہاں غیر ملکی سفیر بھی ہیں, یہاں وزیر و امیر بھی ہیں, غصے کے عالم میں کہتا ہے جلاد اس نوجوان نے میری شان میں گستاخی کی ہے, اس کی گردن اڑا دے. جلاد چلا اور شیر خدا حیدر کرار کا پوتا اسی شان کے ساتھ مسکرا کے کہتا ایحددونی بالموت, اے یزید مجھے موت سے ڈرا رہا, بڑے غلط آدمی کا انتخاب کیا اگر موت سے ڈرا رہا. الموت لنا عادت و کرامتنا شہادت, مرنا ہماری عادت ہے, شہید ہو جانا ہماری بزرگی ہے, مگر شیر خدا کا پوتا تو مرنے کے لیے تیار ہے. زینب کو وقت رخصت حسین کی آخری وصیت یاد آ گئی, بہن زینب میں جا رہا ہوں, میرے سجاد کی حفاظت تیرے حوالے ہے. زینب نے بھائی سے وعدہ کیا تھا, ایک بار علی کی شیر دل بیٹی آگے بڑھی, سجاد کے سامنے آ کے کھڑی ہو گئی, یزید جب تک زینب زندہ ہے میرے سجاد کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا. شرابی شراب کے نشے میں چور کہتا ہے جلاد, آگے بڑھ کے میں نے زینب کی گردن اڑا دے. زینب مرنے کو تیار, ایک بار کونے میں کھڑی ہوئی فضا فضا فضا, 11 ہجری یاد آ گئی, میری شہزادی فاطمہ دنیا سے جا رہی, کہہ رہی ہے فضا میں نے تجھے بہن کہا بھی, میں نے تجھے بہن سمجھا بھی, میں جا رہی ہوں, میری اولاد تیرے حوالے ہے. حسن کو نہ بچا سکی کلیجہ, ٹکڑے ٹکڑے ہو کے تشت میں گرا, حسین کو نہ بچا سکی, زینب کو بچانے کے لیے آ گیا اور کہا یزید جب تک فاطمہ کی کنیز فضا زندہ ہے کوئی میری شہزادی کو ہاتھ نہیں لگا سکتا. جلاد, یزید کہتا ہے جلاد تو پہلے بڑھیا کی گردن اڑا دے.
एक बार फिजा ने मुड़ के देखा, दरबार में हबशा के 200 सरदार बैठे। ऐ मेरे मुल्क वालों, तुम्हारी गैरत को क्या हुआ है? तुम्हारे सामने में मारी जा रही। एक बार गैरत बेदार हुई, नियाम से 200 तलवारें निकल आए। यजीद, खबरदार, फिजा को कुछ ना कहना, खून की नदियां बह जाएंगी। जैनब बड़ी साबिरा, बड़े मुश्किल मराहिल में जैनब ने सब्र किया, हर जगह जैनब ने सब्र किया, ये मंजर बर्दाश्त न हुआ। एक बार मदीने का रुख किया, अस्सलामु अलैका या जद्दा नाना रसूल खुदा, एक कनीज की हिमायत में 200 तलवारें और आपकी बेटी दरबार में कैदी बन के खड़ी है। जैनब की हिमायत करने वाला कोई नहीं। अला वलानतुल्लाहि अला आदाइहि मजमई। परवरदिगारा, शरीकतुल हुसैन, अकीला बनी हाशिम, उम्मुल मसाइब, जैनब कुबरा के इस इम्तिहान का वास्ता, मेरे मजलूम आका, वारिस करबला, फरजंद हुसैन, इमाम सज्जाद की शहादत के इन तारीखों का वास्ता, जो मोमिनीन और मोमिनात आज के मजलिस में है, इनको, इनके घरों को, इनकी औलादों को, इनके घर वालों को, इनकी रोजी के जराए को हर परेशानी से महफूज फरमा। खुदा बंदा, ये गिरिया करने वाले के आंसुओं का वास्ता, इन्हें, इनकी तमाम हाजतें इसी सफ़े अज़ा पर बैठे बैठे कबूल फरमा। खुदा बंदा, हमारे हाज़रीन मजलिस के बानियान हुसैनिया ज़हरा के खानदान के तमाम मरहूमीन, कुल अम्मात मोमिनीन और मोमिनात, खुसूसन कराची में आज ज़ाकिर अहले बैत हैदर तुरावी साहब का इंतकाल हुआ, इन सबको आने लीन में अहले बैत से अथार से मुलक फरमा, हमारे बीमारों को शिफाए कामिला अता फरमा, असगर और सकीना की प्यास पे रोने वालों को रोजी और रोजगार की हर मुसीबत से महफूज फरमा, और इन मजालिम के इंतकाम के लिए इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा।